जय श्री कृष्ण, जय श्री राम, जय माता जरा समोर। आप सब कैसे हैं? इस वीडियो में हम चर्चा कर रहे हैं सर्दी का समय यदि आपके घर में भी तुलसी सूख रही है तो ज़रूर करें ये काम। क्या काम करना है? 1 गिलास पानी लीजिए, 2 चम्मच उसमें हल्दी डालिए और ठीक से उसको हिला करके और फिर उसको तुलसी माई की जड़ों में डाल दीजिएगा। इससे पत्ते हरे भरे रहेंगे, तना भी हरा भरा रहेगा और तुलसी सूखने से बच जाएगी। और हमने ये तब बताया है आपको जब इसको हम ये फॉर्मूला हमने प्रयोग में लिया है। तुलसी को यदि आप बचाना चाहते हैं तो 1 गिलास पानी में 2 चम्मच आप पिसी हुई हल्दी डाल करके फिर उसको तुलसी माई की जड़ों में डालिए। इससे तुलसी सूखेगी।